दोस्तों अभी हम हाईवे पे आ चुके हैं और टाइम जो है 7 बज चुके हैं। ये देख सकते हो आप, धूप भी निकल चुकी है अभी। और बात करते हैं अपने बिल्लो की, तो हम इसी के साथ भी जा सकते हैं। इसकी इंजन कैपेसिटी भी अच्छी है, माइलेज भी अच्छा देता है, लगभग 36 टू 38 का माइलेज दे देता है। अगर स्पोर्ट्स में चलाओ तो 34-5 ऐसा ही दे देता है, लेकिन इसे लेकर हम नहीं जाएंगे क्योंकि इसके साथ जो है जितना जो भी बोलो आप, 250 किलोमीटर का सफ़र है आना जाना लगभग, तो बैक पेन और शोल्डर पेन का थोड़ा इशू रहता है अपना, इसीलिए हम इसको अवॉइड करेंगे। हम जाएंगे ट्रेन से। ट्रेन हमारा थोड़ा लेट है, अभी जस्ट गुवाहाटी से छूटा है ट्रेन, थोड़ी देर पहले, 2-4 मिनट पहले। आने में थोड़ा लेट है, लगभग 8:30-9 बज जाएंगे, तो हम आराम से होजाई पहुंच सकते हैं। तो फिर अगला अपडेट देते हैं हम होजाई से आपको।